अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू वेरी मच नाजरीन, आपके फ़ीडबैक का। आपकी बहुत सारी क्वेश्चनेयर थी व्हाट्सएप पे, फ़ोन पे, और जो पेशेंट आते हैं जो मोस्टली आस्क क्वेश्चंस हैं कि कान में आवाज़ों का आना, शोर का आना, टिनाइटस क्यों होता है। कान किसी भी वजह से अगर बंद हो जाए, स्मार्ट डिस्टर्ब हो जाए या कान पे चोट लग जाए तो कान से शोर आता है। और समटाइम्स ब्लड वेसल पल्सेटाइल टिनाइटस भी होता है कि जैसे हार्ट बीट सुनाई देती। साइकेट्रिक एलिमेंट, अगर हमें कुछ मेंटल इश्यूज़ हैं इमेजिनेटिव टाइप, तो साइकोजेनिक इशू से भी समटाइम्स कुछ आवाज़ें ऐसी आती हैं जो नॉर्मली मौजूद नहीं होती। कॉक्लिया, कान का सेंसर जो इंटरनल ईयर है, मोस्ट ऑफन टिनाइटस वहाँ से ओरिजिन होता है। समटाइम्स जो नर्व में ट्यूमर हो, वेस्टिबुलर कॉक्लियर नर्व या उसके पाथवे इनसाइड द ब्रेन, तो इससे भी आवाज़ आती है। इसलिए ये एक इंट्रिकेट मसला है। आम तौर पे शुरू में इब्तदाई चंद दिनों में या चंद हफ्तों में ये काफ़ी हद तक काबिल इलाज होता है, लेकिन जो ही एक कांस्टेंट हो जाता है, क्रॉनिक हो जाता है ओवर ए स्पैन ऑफ मैनी मंथ्स, तो इसको कंट्रोल किया जा सकता है, कम किया जा सकता है, इसको शायद ख़त्म नहीं किया जा सकता। फिर अकॉर्डिंग टू इट्स काज कि इसकी वजह क्या है, इन्फेक्शन है, चोट का लगना है, स्मार्ट कम है, कोई मेडिसिन दी गई है, जैसे बहुत सारी अमाइनोग्लाइकोसाइड्स हैं, लूप डायूरेटिक्स हैं, पेशाब ज़्यादा आए ब्लड प्रेशर में वो देते हैं, या इन्फेक्शन में कुछ इंजेक्शन है जो अब आहिस्ता आहिस्ता मना हो रहे हैं अमाइनोग्लाइकोसाइड्स, वो इतने स्ट्रॉन्ग होते हैं कि इससे 100% आपके कान डैमेज भी होते हैं और कान की स्मार्ट भी कम होती है। इसलिए सैलिसाइलेट्स, अमाइनोग्लाइकोसाइड्स ज़रा एहतियात से लेनी चाहिए। कान में शोर का आना बहुत हद तक कंट्रोल किया जा सकता है, लेकिन सबसे ज़रूरी होता है कि इसकी वजह को ढूंढा जाए। वो बहुत एक सिंपल मसला है। एक सिंपल से तरीके से फाइन हिस्ट्री, उसके एग्जामिनेशन से और चंद बेसिक से हीयरिंग टेस्ट से एग्जैक्टली इलिसिट किया जा सकता है ये एक सीरियस मसला है या एक एब्सोल्युटली बिनाइन इशू है, एक इनोसेंट इशू है। पेशेंट की काउंसलिंग से, पेशेंट को काम डाउन करने से टिनाइटस काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है। हर वो चीज़ जो ब्रेन एक्टिविटी को एक्सेलरेट करती है, चाय, कॉफ़ी, तेज़ मिर्च मसाला, तेज़ तरार दोस्त, जितनी अच्छी कंपनी में रहेंगे उतने ही आप सुकून में रहेंगे। आपका मेंटोर, आपका पीर साईं, आपका बड़ा बिल्कुल एक आपके ग्रैंड पेरेंट्स की तरह होना चाहिए, जो हर चीज़ का हल एक स्माइल से, एक पॉजिटिविटी से निकालता है। इससे टिनाइटस कंट्रोल करने में काफ़ी हेल्प मिलती है। पाकिस्तान में जैसे पोपी सीड्स हैं, इसको आप ग्राइंड करके दूध में उबाल के सोते हुए 1 कप ले लें। टी और कॉफ़ी कम लें, मिर्च मसाला कम लें, आलमंड्स, नट्स, अखरोट, बादाम, इन चीज़ों को ज़्यादा लें। अपनी नींद का ख्याल रखें। आम तौर पे अगर आपके डॉक्टर ने देख लिया है उसमें ट्यूमर वगैरह का या और कोई सीरियस इशू नहीं है, तो टिनाइटस इज़ एब्सोल्युटली अ बिनाइन इशू। इसको अगर ओवरलुक किया जाए तो इसकी एक सिंपल सी रीट्रीटमेंट थेरेपी है जो कोई भी ईएनटी डॉक्टर कर सकता है, उससे ये बिल्कुल कंट्रोल किया जा सकता है। हमारे जिस्म में बहुत सारी बीमारियां हैं जिनको हम पूरे तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, ख़त्म नहीं कर सकते, जैसे ब्लड प्रेशर, जैसे डायबिटीज़। ऐसे ही टिनाइटस को अगर लंबी हो जाए, काफ़ी देर से है, तो इसको काफ़ी हद तक डोरमेंट किया जा सकता है, कम किया जा सकता है, वेनिश नहीं किया जा सकता। थैंक यू वेरी मच।